हमारी स्कोडा स्लाविया। और जैसे कि आपको पता है इसमें ना थोड़ी सी 12,985 किलोमीटर अब तक चल चुकी है, मतलब 13,000 किलोमीटर चल चुकी है गाड़ी अराउंड। और इसमें जो है अब जो मैं प्रॉब्लम फेस कर रहा हूँ थोड़ी एनवीएच, मतलब थोड़ी रैटलिंग साउंड, तो चलो वो ठीक हो जाती दरवाज़ों की यहाँ से वहाँ से। बट क्या है ना, जो सीन हो रहा है ना, बाहर की साउंड, जो टायर की आवाज़ है ना, एनवीएच लेवल की जो साउंड है, इंजन की थोड़ी साउंड है, तो ये थोड़ी साउंड गाड़ी में महसूस हो रही है मुझे अब इतने किलोमीटर चलने के बाद में। अब इसकी मेरी जो है फर्स्ट सर्विस कंप्लीट हो चुकी है। तो आप सोच सकते हैं इंजन की परफॉर्मेंस के बारे में कहूँ तो वो तो ठीक ठाक, उसमें कोई इशू नहीं है, ठीक है। और बट दिक्कत ये आ रही है, थोड़ी साउंड आ रही है बाहर से टायरों की। तो आपको कैसे महसूस हो रहा होगा, वीडियो में पता चल रहा है नहीं पता चल रहा है, या टायर का प्रेशर में क्या दिक्कत है, कमेंट करके मुझे बताइए। टायर का प्रेशर हो सकता है गड़बड़ है, क्या है। आप देख रहे हैं अब मैं जैसी स्पीड बढ़ा रहा हूँ हल्की सी, तो गाड़ी की जो साउंड है ना टायरों से निकल के इधर से आ रही है। और पूरे ये बंद है, मतलब दरवाजे पूरी तरीके से शीशे बंद हैं। और जो एसी वाला है सर्कुलेशन के अंदर है, मतलब ठीक है, अंदर अंदर को घूमने वाली हवा। तो पता ना क्या प्रॉब्लम है, अब देखूँगा कुछ सर्च करूँगा क्या सीन है इसका। बाकी कुछ सुझाव हो आपका मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं इसका कुछ सॉल्यूशन या जो भी सीन होगा मैं इसका चेक करूं, ठीक है। और वीडियो कैसी लगी आपको मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना यार। चैनल को नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। और वीडियो मैं ऐसे लाते रहता हूं, देखो ऐसे जो होते हैं इनके हिसाब से थोड़ा बच के चलना पड़ता है, अचानक से आ जाती हैं। और वो हल्के हल्के चल रही है, देख रहे हैं ओवरटेक करने में। अब मुझे यहाँ तक करना पड़ेगा ओवरटेक। 4 व्हीलर का अगर पता है 2 व्हीलर वाले की गलती भी है, तो 4 व्हीलर वाले की गलती मानेंगे हमेशा। तो इसलिए थोड़ा सेफली चलें, ठीक। तो वो कितनी साउंड आ रही है, ये तुम्हें दिखाई मतलब सुनाई नहीं दे रही हुई, पता नहीं हेडफोन लगा के आप यूज़ करके देखना, बट काफ़ी साउंड आ रही है अंदर, ठीक है। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंटेंट के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें गाइस, लव यू सो मच, टेक केयर।